हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू अल्पना किचन। आज मैं आप लोगों को बहुत ही स्वादिष्ट चिकन कौरमा बना के दिखाने वाली हूँ। मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल नहीं भूलना। चलिए शुरू करते हैं चिकन कौरमा बनाने। चिकन कौरमा बनाने के लिए मैंने लिया है 1 किलो चिकन, जो मैंने पहले से धो के रखा है। 2 चम्मच लहसुन का पेस्ट, 2 चम्मच अदरक का पेस्ट, 1 चम्मच ज़ीरा पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, 1 नींबू का रस, 1 चम्मच मिर्ची पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर, दालचीनी, लौंग, इलायची छोटी, तेजपत्ता 2 से 3, प्याज 500 जो मैंने पहले से फ्राई करके रखा, और 200 ग्राम सरसों का तेल। कढ़ाई में तेल दे के ओवन में चपा दूंगी। यही तेल में प्याज को फ्राई किया था। तेजपत्ता डाल दूंगी, खड़ा गरम मसाला, दाना निकाल दूंगी इलायची का, दाना निकालने के बाद 2 हाथ चला लूँगी। अब वही तेल में चिकन को थोड़ा फ्राई करूँगी, थोड़ा हल्का फ्राई करूँगी। मेरा फ्राई करना हो गया, अब मैं उठा लूँगी। देखिए एकदम हल्का फ्राई किया है। उसी तेल में अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी। 2 हाथ हिला लीजिए। नमक, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर देके 2 हाथ चला लीजिए। प्याज फ्राई किया हुआ ये भी सब डाल दीजिए। डाके 2 हाथ उसको भून लीजिए। दो हाथ भून लीजिए। 2 हाथ भूनने के बाद चिकन को इसमें डाल दीजिए। देके 2 हाथ हिला लीजिए। चारों तरफ से मसाला को मिला लीजिए। मसाला को थोड़ा पानी डाल दीजिए। थोड़ा पानी देने के बाद 2 हाथ हिला लीजिए। देखिए 15 मिनट के लिए ढक के रख दीजिए। पंद्रह मिनट हो गया। 15 मिनट बाद ढक्कन को उठा लूँगी। नींबू का रस दे दूँगी। ज़ीरा पाउडर दे के 2 हाथ चला लूँगी। 2 हाथ चलाने के बाद 5 मिनट के लिए ढक कर रख दूँगी। 5 मिनट हो गया। 5 मिनट बाद ढक्कन को खोल दूँगी। ढक्कन को खोल के चिकन को अच्छे से भून लूँगी। मेरा चिकन भुनना हो गया। अब मैं 1 कप पानी डाल दूँगी। 1 कप पानी देके 2 हाथ चला लूँगी। चलाने के बाद मैं गरम मसाला पाउडर
डाल दूँगी। चारों तरफ देखिए अच्छे से मिला लूँगी। अच्छे से मेरा मिलाना हो गया। लीजिए तैयार हो गया आपका स्वादिष्ट चिकन कौरमा।